हाय फ्रेंड्स। गुजराती स्नैक्स में एक फेमस स्नैक्स है जिसका नाम है मुठिया। आज मैं बनाऊंगी मुठिया। हाय फ्रेंड्स, आशा करती हूँ आप सब हेल्दी है। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं मुठिया। जिसके लिए चाहिए ये 1 कप गेहूं का आटा, नॉर्मल फ्लोर। उसके साथ ये हाफ कप बेसन। तो एक बाउल में पहले मैं ये आटा लेती हूँ। जब तक मैं यहाँ मिक्स करूँगी तब तक यहाँ देखिए एक कढ़ाई में पानी चढ़ा दिए। पानी गर्म हो रहा है, उसके ऊपर इसको रख दिए। ये ऑयल ब्रश करना है इसमें अच्छे से। जब तक पानी गर्म हो जाएगा मेरा इंग्रेडिएंट्स भी रेडी हो जाएगा। देखिए गेहूं का आटा, उसमें ये बेसन, ये जिंजर, आप गार्लिक भी ऐड कर सकते हैं, ग्रीन चिली, और मेन इंग्रेडिएंट्स है ये बॉटल गार्ड जो कद्दूकस करके लिए है। लौकी को ऐसा कद्दूकस करके लिए। लौकी के जगह कभी कभी मेथी भी ऐड करते हैं, मतलब मीन्स कोई भी वेजिटेबल्स में लौकी, पालक या मेथी। फिर नमक स्वाद अनुसार, हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर, रेड चिली पाउडर, थोड़ा अजवाइन, थोड़ा सा हींग, ये एकदम थोड़ा सा खाने का सोडा। इसमें मैं ऐड करूँगी 2 स्पून ऑयल। नॉर्मली ये रिफाइन ऑयल ही यूज़ होता है। अभी पानी नहीं ऐड करना है, इसी से पूरा आटा का एक डो बनाना है। ये देखिए एक सॉफ्ट डो बन गया है। यहाँ पानी बॉयल हो रहा है, मैं हाथ में थोड़ा ग्रीस कर लेती हूँ ऑयल, और ये सॉफ्ट डो बनेगा रोटी से। ये शेप, ऐसा कुछ शेप डालिए। आप चाहे तो इसको यहाँ से काट के डायरेक्ट डीप फ्राई कर सकते हैं, बड़ा जैसा। अभी इसको मैं स्टीम करूँगी और ये ढक्कन लगा दी। इससे भी थोड़ा सा ऑयल में ग्रीस कर देती हूँ, फिर से कवर कर देती हूँ। देखिए कम से कम 12 से 15 मिनट लगा ये बॉयल होने में। इसका बॉयल हो गया, ये अच्छे से हार्ड हो गया। अभी मैं इसको निकाल लूँगी। ये निकाल लिए। अभी इसको ठंडा होने दूँगी थोड़े 2-3 मिनट के लिए। ठंडा होने के बाद इसको आराम से पीस करना है, ऐसे छोटा छोटा। देखिए ऐसा छोटा छोटा पीस में काट लेना है इसको। अभी मैं कढ़ाई गरम कर लिए, इसको थोड़ा शैलो फ्राई करना है। थोड़ा सा इसमें ऑयल, जैसे ही ऑयल गरम हो जाएगा देखिए ऑयल गरम हो गया। तो ये मस्टर्ड सीड्स, थोड़ा सा वाइट कलर का तिल, बहुत अच्छा लगता है इसमें तिल का टेस्ट। तो तिल जैसे फ्राई हो जाएगा तो इसको शैलो फ्राई करना है। शैलो फ्राई हो गया। अभी थोड़ा सा
धनिया पत्ता, अगर आप चाहे तो कड़ी पत्ता भी यूज़ कर सकते हैं, बट वो पहले यूज़ करना पड़ेगा। अभी मैं इसको निकाल लेती हूँ। सो फ्रेंड्स, वन ऑफ द मोस्ट टेस्टी डिश फ्रॉम गुजरात, मुठिया इज़ रेडी। तो एंजॉय कीजिए, हमेशा हेल्दी खाना खाइए। बी हेल्दी, स्टे हैप्पी एंड स्माइल प्लीज़।